दोस्तों, अगर कभी आपको किसी कांटे या तार पर कोई कीड़ा या छिपकली टंगी हुई दिखे तो समझ लेना ये किसी इंसान का नहीं बल्कि एक चालाक और बेरहम चिड़िया का काम है। देखने में तो ये चिड़िया बहुत प्यारी लगती है, लेकिन इसके अंदर छुपा है एक खूंखार शिकारी। इसका नाम है श्राइक बर्ड, जिसे लोग बुचर बर्ड यानी कसाई चिड़िया भी कहते हैं। जब ये अपने शिकार को पकड़ती है तो उसे मारती नहीं बल्कि जिंदा ही किसी कांटेदार झाड़ी या तार में फंसा देती है और फिर शिकार तड़प तड़प कर धीरे धीरे दम तोड़ देता है और फिर कुछ दिनों बाद ये चिड़िया आराम से आकर उसे खा जाती है। अब सवाल ये है कि ये ऐसा क्यों करती है? असल में ये अक्सर ऐसे कीड़ों और छोटे जीवों का शिकार करती है जिनमें जहर होता है। इसीलिए ये चिड़िया उन्हें पहले सूली पर टांग देती है और फिर जब कुछ दिन बाद सूली पर लटकाने से उनका जहर सूख जाता है तब ये चिड़िया उन्हें खाकर मजे से दावत उड़ाती है।